अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आज का टॉपिक आपने देख लिया कि बेबी पेरेंट्स को हैंड फीड क्या करवानी चाहिए और किस तरीके से करवाएं कि उनकी नशोनुमा अच्छी हो जाए। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर कर लें, ताकि बर्ड के रिलेटेड किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन हो तो सबसे पहले आप सबके पास पहुंचाई जा सके। तो अभी इनको फीडिंग का टाइम हुआ था, तो इनका जैसे कि आप देख सकते हैं ये पॉट बिल्कुल ख़त्म हुई है, खाली हुई है। तो मैंने कहा आप दोस्तों के लिए भी वीडियो बना लूँ, ताकि जिन दोस्तों को प्रॉपर फीडिंग के बारे में नहीं मालूमात तो उनको भी अंदाज़ा हो जाए कि किस तरीके से बर्ड को फीड करवानी है। तो इसके लिए इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आपको दो चीज़ें रिक्वायर हैं, एक कटोरी रिक्वायर है, ठीक है, इस तरह की आपके पास कोई बाउल एक्स्ट्रा हो या कुछ हो। उसके अलावा एक ये सिरिंज मेडिकल स्टोर से मिल जाता है, ठीक है। और आपको ये सिरिलैक चाहिए, ठीक है, ये बच्चों को जो सिरिलैक खिलाते हैं ये वही सिरिलैक है, ठीक है। तो आपने ये करना है, इतना पानी ले लेना, ठीक है, उसके अंदर इसको मिक्स कर देना ऐसे। जितने आपके पास बर्ड है उस हिसाब से आपने लेना है, ठीक है। तो जो सी ये होगी इसको मिक्स करना। आपके पास चम्मच हो, चम्मच भी ले सकते हैं आप। तो चम्मच है आपके पास, चम्मच क्योंकि मेरे पास अभी फिलहाल ऊपर मैं वीडियो बनवा रहा हूँ आपके लिए, तो चम्मच अवेलेबल नहीं है। तो आपने इसको अच्छी तरीके से ऐसे मिक्स कर लेना, ठीक है। तो कोशिश ये करनी है कि ये बिल्कुल पानी की तरह ना रहे, ये थोड़ा सा गाढ़ा रहे, ठीक है। इसका फायदा आपको ये होगा, बेनिफिट ये होगा कि अगर जितना ये गाढ़ा होगा उतने लेट इनको भूख लगेगी और जो उनसे ये बीमार भी नहीं होंगे। आपने इसको ऐसे सीरीज को चेक करना, ठीक है, एक दो तक ऐसे इसको मिक्स कर लेना, ताकि जो सी चीज़ें मिक्स नहीं हुई वो मिक्स हो जाए। तो बाज़ लोग जो से हैं इसके आगे, सीरीज के आगे वो लगाते हैं जो पाइप मिलता है वो टिप के आगे होता है, पर मैंने वो इस्तेमाल नहीं किया। मैंने जो है ना इसका जो ये आगे वाला हिस्सा इसको मैंने कट कर दिया, क्योंकि वो बाज़ दफ़ा डायरेक्ट सांस की नाली में चला जाता है, जिसकी वजह से बर्ड जो है वो एक्सपायर हो जाता है। तो आपसे भी ये गुजारिश है, आपको सिरिंज मिलेगी मेडिकल स्टोर से, तो आप इसका ये फ्रंट वाला हिस्सा ये कट कर देना, ठीक है। तो अब मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से बर्ड को खाना खिलाना है कि उनकी जो से सांस की नाली में भी ना जाए और वो अच्छे तरीके से फीड भी कर लें। तो ये आपको देख सकते हैं माशाल्लाह से ये बच्चे एक्टिव हैं बिल्कुल, और ये मैंने इसी तरीके से अपने सिरिलैक के तरीके से इनको फीड करवाया। तो अब इनको मैं आपको ट्रेनिंग देता हूँ कि किस तरीके से आपने इनको खिलाना है। आपने ये इनका मुंह पकड़ लेना ऐसे, तो ठीक है, ये देख सकते हैं आप, वो खुद ही अपना मुंह ओपन करके खाई जा रहा है, ये देखें। अगर आप सिरिंज लेंगे उससे ये होगा कि जो सा है इनका सांस की नाली के अंदर सारा वो चला जाएगा, जिसकी वजह से इनकी डेड हो सकती है। तो यही तरीका है। और बाज़ लोग कहते हैं जी कि ये जो से सिरिलैक वगैरह ऐसी चीज़ें नहीं खिलानी चाहिए, इनके लिए जो सी इनकी फीड होती है वो खिलानी चाहिए। तो ये सब झूठ है। सबसे बेहतर हल यही है इसका, सिरिलैक, क्योंकि आपको पता है बच्चों के लिए भी होता है, बड़ों के लिए भी होता है, तो परिंदों के लिए भी ये सबसे बेस्ट है। तो आपको पता है ये माशाल्लाह से मैंने छोटे बच्चे लिए थे, और ये मैंने इसी तरीके से जो आपको मैं फार्मूला बता रहा हूँ इसी तरीके से मैंने इनको ग्रो करवाया। तो आप लोगों के लिए ये है कि जो लोग नए हैं, बिल्कुल नए हैं, तो उन्होंने ऐसा करना, कोशिश ये करनी है कि बच्चे को ऐसे पकड़ लेना इस तरीके से, ठीक है, ऐसे पकड़ के इसको नीचे रख लेना, तो राइट हैंड से इसको ऐसे खाना खिलाना। ये देख सकते हैं आप, ये अच्छे तरीके से बैठ गए और ये आपके सामने फीड करी जा रहा है। तो आपने इतनी ओवर फीडिंग नहीं करवानी, ठीक है। ये देखें जैसे कि अब इसका मुंह फुल हो गया हुआ, इसको मैंने छोड़ दिया। अब इसी तरीके से आपके पास अगर दो बर्ड है, ज़्यादा बर्ड है, जितने भी हैं, आपने उनको अलग-अलग को खाना खिलाना, ताकि उनको भी किसी किस्म की मुश्किल ना हो और आपको भी किसी किस्म का डर ना हो कि ये इसके सांस की नाली में ना चला जाए, कोई और तरीका ना हो जाए। तो यही हाल है। आपने अगर एक बर्ड है आपके पास तो उसके लिए ये कोशिश करनी है, इस पर तो खैर सीसी नहीं लिखा हुआ, तो इतना तकरीबन एक सिरिंज या आधी सिरिंज आपने ले लेनी है, और बर्ड के ऊपर फोर्स नहीं करना कि उसको खाना खिलाई जाना। जिस तरह के अब ये देखें, इनको मैंने फीड करवाई हुई थी, तो अभी इनको भूख लगी थी तो थोड़ा थोड़ा इनको मैंने खिला दिया। अब ये कि जो बाकी बचते हैं थोड़ी देर तक इनको मैं खिला दूंगा। बर्ड के ऊपर किसी किस्म का प्रेशर नहीं डालना कि खाए, वो ओवरडोज हो जाएगा, उसकी वजह से उसकी तबीयत खराब हो जाएगी, तो फिर यह कि आपके लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आज की यही वीडियो की इंफॉर्मेटिव बनाई थी अपनी तरफ से, आपने कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी है। सिरिलैक आप इनको खिलाएं, और कोशिश ये करें कि इनको 2 से 3 टाइम खिलाएं, इससे ज़्यादा ना खिलाएं। 4 से 5 घंटे के बाद, 4 से 5 घंटे के बाद खाना खिलाएं। जब आपको लगे कि इनका पेट खाली हो चुका है तब इनको खाना खिलाएं। उससे यह है जितना आप इनको खाना खिलाएंगे उससे यह है कि आपके
पैरेट जो से है उसकी नशोनुमा अच्छी होगी और एक्टिव रहेगा और बीमार भी नहीं होगा। ठीक है, तो होपफुली कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो कमेंट लाजमी किया करें, और अगर किसी किस्म की मालूमात आप भाइयों को चाहिए हो तो आप कमेंट सेक्शन में रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको मैं उनका हल बताऊंगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।